दोस्तों इस बकरी को देखो जो असम में पैदा हुई थी। लेकिन दोस्तों हैरान करने वाली बात तो यह है कि इसके पास सिर्फ एक ही आंख है, क्योंकि दोस्तों पैदा होते वक्त इसका दिमाग डेवलप नहीं हो पाया था। यार भाई ये देखने में कितनी अमेजिंग लग रही है। वाव। नंबर 2, दोस्तों आपने कुत्ते बहुत देखे होंगे, लेकिन जरा इस कुतिया को देखिए। 2007 में पैदा हुई इस कुतिया का नाम वेंडी है। और दोस्तों किसी प्रॉब्लम के चलते इस कुतिया की बॉडी ऐसे मस्कुलर हो गई, तो देखने में कितना अमेजिंग लग रहा है। तो दोस्तों लास्ट वाला देखने से पहले अगर आप इंडिया से तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर दो। नंबर 1, दोस्तों आपने टिड्डा बहुत देखा होगा, लेकिन दोस्तों जरा इस पिंक कलर के टिड्डे को देखिए, तो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। तो ये देखने में कितना क्यूट लग रहा है। वाओ यार।